students, welcome to Sara's Biology. Today, we'll be concluding the last of the life processes, the excretion. We have already discussed about the processes of nutrition, respiration, and transportation in details. I'll leave the link to all these videos and you can watch them at your own pace. As you know, every reaction taking place in living organism is called as metabolism. It can be of two types, anabolism or catabolism. So, in these biochemical reactions, some byproducts are formed, some waste materials are also formed. If they are not removed regularly from the body, it may cause harm or damage. Today, we'll be discussing about the waste product and its removal from the body of an organism. So, we talk about excretion in animals and that in plants. In case of excretion in organism, how do we define? It is the biological process of removal of harmful metabolic waste in living organism. So, there can be two class of organism based on complexity. Ek ho sakte hain unicellular organism. तो आपने पहले भी देखा यूनिसेलर ऑर्गेनिज्म में डिफ्यूजन का प्रोसेस बहुत एफिशिएंटली काम करते हैं. क्यों? बिकॉज दे आर इन डायरेक्ट कॉन्टैक्ट विद द एनवायरमेंट. सो वेस्ट प्रोडक्ट्स आर ऑल्सो रिमूव्ड फ्रॉम सेल टू द सराउंडिंग बाय द प्रोसेस ऑफ डिफ्यूजन. वेल, द कंडीशन इज नॉट सिमिलर इन केस ऑफ मल्टीसेलर ऑर्गेनिज्म बिकॉज द बॉडी इज मोर कॉम्प्लेक्स एंड ऑल पार्ट्स ऑफ द बॉडी आर नॉट इन डायरेक्ट कॉन्टैक्ट विद द environment. Hence, they need some system to remove the waste. In case of animals, there are three types of waste that we talk about, especially the nitrogenous waste. Protein ke metabolism ke baad, teen tarah ke nitrogenous waste produce hote hain, jo ki hai ammonia, urea aur uric acid. In teenon mein, ammonia is most toxic, followed by urea, and then followed by uric acid. As you can see here out, the organism which exudes ammonia as waste product is called as ammonotelic, and the type of excretion is ammonotelism. Jaise fishes ki case mein aapko dekhne ko milenge, aquatic animal mein, ammonia chuki bahut toxic hai, so it has to be excreted in a medium where it can get diluted. और वो डाइल्यूशन पॉसिबल होता है एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म में. सेकेंड, टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म, देयर द नाइट्रोजनस वेस्ट व्हिच इज प्रोड्यूस्ड इज यूरिया. यूरिया नीड्स लिटिल बिट ऑफ वाटर फॉर इट्स एक्सक्रीशन. एज वी फाइंड मोस्ट ऑफ द टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म एक्सक्रीट यूरिया विद द यूरिन. और तीसरा है जो मेटाबॉलिक वेस्ट है, दैट इज यूरिक एसिड, एंड द ऑर्गेनिज्म व्हिच रिसॉर्ट्स to this type of excretory material, they are uricotelic, and the process is called as uricotelism. Jaise bird, ab bird ko udne ke liye apne weight ko maintain karna hai, to less amount of water should be needed. So that is an adaptation of this volant organism. Excretory organ ki baat kar lete hain. Aap dekhiye, class 9th mein aapne padha hoga jo platyhelminthus hai, जैसे टेपोम, जैसे प्लेनेरिया, वहां पे बेसिकली प्रोटोनेफ्रिडियल सेल्स या फ्लेम सेल्स का होना. आप यहां देख सकते हैं द डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन. नेफ्रिडिया इन केस ऑफ एनेलिडा, इंसेक्ट के केस में मालपिगिन ट्यूब्यूल्स, ग्रीन ग्लैंड्स और एंटीनल ग्लैंड्स इन केस ऑफ क्रस्टेशियंस जैसे प्रॉन, और किडनीज इन केस ऑफ हायर एनिमल. ये वो ऑर्गन है जो मेटाबॉलिक वेस्ट को रिमूव करते हैं. वेस्ट की बात करते हैं तो कुछ रेस्पिरेटरी वेस्ट भी है, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, वो हम लंग्स के थ्रू निकाल देते हैं. कुछ और भी वेस्ट है जो हमारे स्वेट के थ्रू निकल जाते हैं, बट मेजर नाइट्रोजनस वेस्ट दे आर गिवन आउट बाय द एक्सक्रीटरी ऑर्गन. सो देख लेते हैं इस प्रोसेस को यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में, जैसे अमीबा होगी या कोई और यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म हो गया. डिफ्यूजन फ्रॉम द बॉडी सरफेस, दैट इज द मोस्ट पोटेंट वे, है ना. अमीबा, पैरामीशियम, उनके बॉडी में एक छोटे छोटे सेल ऑर्गेनल्स होते हैं जिनको आप कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल कहते हैं, वो भी एक्सक्रीशन में मदद करते हैं.
undigested food material, food vacuole may pack hungi, or by the process of exocytosis, they are thrown out of the body. But this is not so in case of multicellular organism. और यहां हम example लेंगे human being का. अब human being में excretion के लिए एक विशेष organ से बना हुआ system है जिसे हम excretory system कहते हैं. So human excretory system को समझने से पहले जान लेते हैं क्या होगा इसके अंदर में. It is made up of a pair of kidneys, pair of ureter, urinary bladder और urethra. डायग्राम में आप देखें, आप देख पाएंगे हमारे abdominal cavity में रेट्रोपेरिटोनियल स्पेस में पीछे की ओर, यानी आपके बैकबोन के तरफ पीछे की ओर, देयर आर टू किडनीज, राइट, लेफ्ट किडनीज एंड राइट किडनी. राइट किडनी थोड़ी नीचे की ओर धसी हुई है, ये ध्यान दीजिए. सो अ पेयर ऑफ किडनीज देयर, बीन शेप्ड ऑर्गन, और उससे निकलती है तो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर जिसे आप कहते हैं यूरेटर. सो एक पेयर ऑफ यूरेटर इज ऑल्सो पार्ट ऑफ ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम, और वो दोनों यूरेटर लीड करती है एक मस्कुलर बैग में जिसे आप कहते हैं यूरिनरी ब्लैडर, विच लीड्स टू आउटसाइड थ्रू अ स्मॉल पैसेज कॉल्ड एज यूरिथ्रा. तो ये है एक्सक्रीटरी सिस्टम इन ह्यूमन बीइंग. अब आप देखिए यहां स्ट्रक्चर को, इनमें देर आर सम सप्लाई. ये सप्लाई कैसी है, सबसे बड़ी वेन जो है जिसको वेना कावा कहते हैं, उसकी ब्रांचेज जो किडनी में जाएंगी उसे आप कहते हैं रीनल वेन, और वो आर्टरी जो अवोटा से निकल के किडनी तक जाती है उन्हें आप कहते हैं रीनल आर्टरी. सो दीज आर एफिशिएंट वेसल्स जिनसे कि ब्लड पूरी ओर से प्योरीफाई होता है, यू कह लें कि वेस्ट मटेरियल आर रिमूव्ड आउट ऑफ द ब्लड. आप यहां देखेंगे अगर इसका सेक्शन लिया जाए, ये किडनी है, अगर इसका सेक्शन कट किया जाए देन व्हाट डू वी सी. आप देखेंगे दो मेजर पार्ट को देख पाएंगे, बाहर वाला पार्ट डॉटेड लाइन के बाहर वाला पार्ट उसे रीनल कॉर्टेक्स कहते हैं, और अंदर वाला पार्ट रीनल मेडुला कहलाता है. भीतर का पार्ट दिस इज रीनल मेडुला एंड आउटर मोस्ट पार्ट इज रीनल कॉर्टेक्स. यहां आप देखिए रीनल मेडुला में यू विल फाइंड सम पिरामिड्स, पिरामिड लाइक स्ट्रक्चर, और जहां जहां इन पिरामिड के बीच में रीनल कॉर्टेक्स जो धसा हुआ है उसको कॉलम ऑफ बर्टनी कहते हैं. यहां स्ट्रक्चरल यूनिट्स होते हैं जिनको आप कहते हैं नेफ्रॉन्स, उनके डक्ट्स मिलते हैं, बड़े डक्ट्स बनाते हैं और बड़े डक्ट्स बनाते हैं, और ये डक्ट बढ़ने का समय चलता जाता है, और धीरे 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 दे फॉर्म अ लार्जर डक्ट जिसे आप कहते हैं यूरेटर. ठीक है, यहां पर आप देखिए पॉइंट ऑफ एंट्री ऑफ दीज रीनल वेन, रीनल आर्टरी एंड नर्व, दैट इज कॉल्ड एज रीनल पेल्विस. तो ये सेक्शन बहुत अच्छे से याद रखिएगा, डायग्राम बनाने के लिए भी आता है, लेबलिंग के लिए भी आता है, व्हाट इज वी हैव सीन हियर आउट. और एक और सवाल जो अक्सर पूछा जाता है, ये राइट किडनी थोड़ी नीचे की ओर डिस्प्लेस क्यों है. सो पेयर्ड किडनीज आर द मेन एक्सक्रीटरी ऑर्गन एंड दे आर बेसिकली द फिल्ट्रेशन यूनिट ऑफ ह्यूमन बॉडी. ईच किडनी इज मेड अप ऑफ टाइनी फिल्ट्रेशन यूनिट जिनका नाम होता है नेफ्रॉन, और राइट किडनी इज स्लाइटली लोअर देन द लेफ्ट किडनी. इसका रीजन क्या है, बिल्कुल सही सोच रहे हैं, जो स्टोमक है वो उसे डिस्प्लेस कर देगा. आप देखें डायग्राम तो यहां पे स्टोमक विल बी देयर जो कि डिस्प्लेस कर देता है बेसिकली राइट किडनी को. तो ये कारण है कि जो लेफ्ट किडनी है वो स्लाइटली थोड़ी ऊपर होती है और राइट किडनी जो है वो नीचे होती है. किडनी के फंक्शंस क्या है, किडनी बहुत सारे इंपॉर्टेंट फंक्शंस परफॉर्म करते हैं, जैसे फिल्ट्रेशन, वेस्ट प्रोडक्ट को फिल्टर करना, जो मेडिसिन है टॉक्सिक वेस्ट से उनको फिल्टर आउट करना, बॉडी में फ्लूइड का बैलेंस एस्टैब्लिश करना, आयन का कंसंट्रेशन कितना हो बॉडी में, ज्यादा आयन हो कम आयन हो इनका बैलेंस मेंटेन करना, पीएच मेंटेन करना कि जो पीएच ऑफ द बॉडी है वो क्या है. अगर पीएच डिस्टर्ब होगा तो बहुत बड़ी गड़बड़ी हो सकती है. व्हाई, बिकॉज एवरी एंजाइम दे वर्क्स ऑन अ पर्टिकुलर पीएच. उसके अलावा दे ऑल्सो सीक्रेट सम हार्मोन्स लाइक इरिथ्रोपोएटिन. ये हार्मोन बहुत इंपॉर्टेंट होता है किनके लिए, रेड ब्लड सेल्स के मैच्यूरेशन के लिए, रेड ब्लड सेल्स के फॉर्मेशन के लिए. बट ग्रॉसली अगर देखा जाए तो चीफ फंक्शन ऑफ किडनीज अगर आपसे पूछा जाए क्या है, तो आप दो फंक्शन बड़े आराम से लिखिए, एक्सक्रीशन और रिमूवल ऑफ नाइट्रोजनस वेस्ट फ्रॉम द बॉडी, एंड सेकेंड इज ऑस्मोरेगुलेशन और मेंटेनेंस ऑफ वाटर एंड आयन कंटेंट इन द बॉडी. ये दो फंक्शन आप जरूर लिखें.
सो नेफ्रॉन के स्ट्रक्चर को हम लगे हाथों देख लेते हैं. देखिए ये स्ट्रक्चर आप दिखाइए, यहाँ पे इनलार्ज करके देखा मेडुला मेडुलरी पोर्शन में, ये नेफ्रॉन है. अगर इस नेफ्रॉन को हम इनलार्ज करें, लेट अस क्लिक हियर, तो हम देखेंगे इस तरह की स्ट्रक्चर दिखाई देगी. एंड आप देखिए स्ट्रक्चर में कप लाइक स्ट्रक्चर है जिसे आप कहते हैं बोमन्स कैप्सूल. बोमन्स कैप्सूल एक हैंडल लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसे आप कहते हैं प्रॉक्सिमल कन्वर्टेड ट्यूब्यूल. यहां के बाद में ट्यूब एक नीचे के का कोर्स लेती है और फिर ऊपर का कोर्स लेती है जिसे आप कहते हैं लूप ऑफ हेनले. नीचे वाले लूप को कहते हैं डिसेंडिंग लिम्ब और ऊपर वाले लिम्ब को कहते हैं एसेंडिंग लिम्ब. इनकी अपनी विशेषता है और यूरिन को कंसंट्रेट करने में ये मदद करते हैं. उसके बाद आप देखिए यहां पे डिस्टल कन्वर्टेड ट्यूब्यूल जो कि अल्टीमेटली कलेक्टिंग डक्ट के थ्रू जुड़ी होती हैं. तो ये बेसिक अरेंजमेंट हो गई. और इस कप लाइक स्ट्रक्चर में जिसे आप कहते हैं ग्लोमेरुलस, वहां पे सॉरी बोमन्स कैप्सूल, वहां पे टफ्ट ऑफ कैपिलरी इज गिवन इन. और यहां देखिए आप एफरेंट आर्टेरियोल, इसकी जो ल्यूमन है उसको देखिए वो ज्यादा है और एफरेंट आर्टेरियोल कम है. तो एज अ रिजल्ट क्या होगा, चीजें इस कैपिलरी से फिल्टर आउट हो जाएंगी. तो ये खास एडेप्टेशन इसलिए बनाया गया है. तो कई बार ये ना देखें कि डायग्राम में कोई गड़बड़ी है बल्कि वो टेक्निकली कितना सही है इसका ध्यान रखें. नेफ्रॉन काम कैसे करती है, नेफ्रॉन तीन स्टेज में काम करती है, तीन तरीके से काम करती है जिससे यूरिन बनता है. सबसे पहले अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, ब्लड जब फ्लो करेगा एफरेंट आर्टेरियोल में एंड बिकॉज ऑफ द नैरोनेस ऑफ एफरेंट आर्टेरियोल, यहां आपने को बहुत अच्छे से हमने समझाया पिछली स्लाइड में, एफरेंट आर्टेरियोल है दिस इज थिकर एंड एफरेंट आर्टेरियोल का ल्यूमन छोटा है. तो जैसे ही ब्लड इससे फ्लो करेगा व्हाट विल हैपन, देयर विल बी अ फिल्ट्रेशन प्रेशर इन द ग्लोमेरुलस एंड ब्लड विल बी फिल्टर्ड आउट. उनका रेट होता है 125 मिलीलीटर पर मिनट, यानी 24 घंटे अगर काम करें तो तकरीबन 180 लीटर ब्लड फिल्टर कर चुके होंगे, यानी 36 बार पूरी ब्लड, 5 लीटर ब्लड हमारे बॉडी में होती है वो पूरी तरीके से रिसाइकल कर जाएंगे. दैट इज द पावर ऑफ दिस अल्ट्रा फिल्ट्रेशन. और किडनी का कितना बड़ा रोल है, बट आउट ऑफ दैट 178.5 लीटर फ्लूइड इज रीअब्सॉर्ब्ड, राइट. यानी बहुत सारी ऐसी चीजें हैं कि इसमें से वेस्ट के रूप में बाहर जाती है लेकिन वो बाहर भेजना नहीं होता बॉडी को, जैसे वाटर, जैसे इंपॉर्टेंट आयन जैसे सोडियम और ग्लूकोज, उन्हें रीअब्सॉर्ब करती है सेलेक्टिवली, उसे आप कहते हैं सेलेक्टिव रीअब्सॉर्प्शन. जैसे पीसीटी प्रॉक्सिमल कन्वर्टेड ट्यूब्यूल, वहां पे अमीनो एसिड ग्लूकोज इन सभी का रीअब्सॉर्प्शन होता है, और डीसीटी जो दूसरा वाला पार्ट है डिस्टल ट्यूब्यूल, वहां पे पानी का रीअब्सॉर्प्शन होता है. ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस है. और ट्यूबुलर सेक्रेशन का मतलब है कि जब भी कोई वेस्ट प्रोडक्ट बच जाए ब्लड वगैरह में तो वहां से एक्टिवली वो सिक्रीट हो जाएगा फिर से ट्यूब्यूल में, डिस्टल ट्यूब्यूल में, एंड देयर वाई यू फाइंड दैट एक बड़ा ही कंसंट्रेटेड यूरिन बन जाता है जिसे आप वेस्ट प्रोडक्ट के रूप में देख सकते हैं. आप देखिए इस डायग्राम में बताया गया है कि जो फिल्ट्रेट हो गया, यहां देखिए उनमें से कौन सी चीजें एक्टिवली अब्सॉर्ब की जाती हैं और कौन सी पैसिवली डिफ्यूज हो जाती हैं. पैसिवली डिफ्यूजन का मतलब है मूवमेंट ऑफ सब्सटेंस फ्रॉम हायर कंसंट्रेशन टू लोअर कंसंट्रेशन, और एक्टिव डिफ्यूजन का ट्रांसपोर्टेशन या सिक्रेशन का मतलब है कि विद द एक्सपेंडिचर ऑफ एनर्जी दी सब्सटेंसेस आर फोर्स्ड इन. तो यूरिन बनने के लिए तीन प्रोसेस इंपॉर्टेंट है, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, ट्यूबुलर रीअब्सॉर्प्शन एंड ट्यूबुलर सिक्रीशन, राइट. सो आप देखिए जो यूरिन बन गई उनकी विशेषता क्या है, पीएच जो होगी उसकी